स्वागत है कुकू किड्स टीवी में। चलो सीखे, खेले और मजा करें। एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में कहते हैं हाथी। ज़ेब्रा। ज़ेब्रा को हिंदी में कहते हैं ज़ेब्रा। रैबिट। रैबिट को हिंदी में कहते हैं खरगोश। टाइगर। टाइगर को हिंदी में कहते हैं बाघ। कैट। कैट को हिंदी में कहते हैं बिल्ली। हॉर्स। हॉर्स को हिंदी में कहते हैं घोड़ा। काऊ। काऊ को हिंदी में कहते हैं गाय। मंकी। मंकी को हिंदी में कहते हैं बंदर। जिराफ। जिराफ को हिंदी में कहते हैं जिराफ। बफेलो। बफेलो को हिंदी में कहते हैं भैंस। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे, तब तक सीखते रहो, खेलते रहो। बाय बाय।